बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। मे अल्लाह गिव यू एंड योर लव्ड वन अ हेल्दी लाइफ। टुडे आई विल शेयर द रिव्यू ऑफ ब्रोनोकॉल सिरप। आज मैं आपको ब्रोनोकॉल सिरप की यूजेस, साइड इफ़ेक्ट और कॉन्ट्रा इंडिकेशंस के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करूँगा। So each and everything I will discuss in this video. तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ब्रोनोकॉल सिरप ये एक शेड्यूल्ड डी मेडिसिन है और इसकी जो कंपोजिशन या फॉर्मुलेशंस हैं इसमें अमोनियम क्लोराइड, फेनिलेफ्रिन और दीगर इंग्रेडिएंट मौजूद होते हैं। अब बात करते हैं इसके यूज। तो प्रोडक्टिव कफ यानी कि अगर खांसी के साथ बलगम का अखराज होता हो या न होता हो, दोनों सूरतों में इस सिरप का इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके अलावा अगर खुश्क खांसी हो यानी ड्राई कफ हो तो उसमें भी ये सिरप काफ़ी इफ़ेक्टिव है। अस्थमा यानी दमे के पेशेंट भी इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन यानी सांस की नालियों में कोई इन्फेक्शन हो जाए और सांस लेने में दुश्वारी हो, उस सूरत में भी इस सिरप का इस्तेमाल किया जा सकता है। एलर्जी की वजह से गले में कोई खराश हो या इन्फेक्शन हो या एलर्जिक कफ एसोसिएटेड विद कॉमन कोल्ड यानी मौसम की तब्दीली की वजह से नज़ला ज़ुकाम के साथ अगर खांसी हो या पोलन एलर्जी की वजह से खांसी हो तो उस सूरत में भी इस सिरप का इस्तेमाल करवाया जाता है। ये बेसिकली मेडिसिन बलगम को ख़त्म करती है, फेफड़ों की नालियों को साफ़ करती है, जिसकी वजह से सांस लेने में आसानी पैदा होती है। वैसे तो इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, लेकिन अगर इसकी ओवरडोज ले ली जाए तो इसके साथ वोमिटिंग यानी उल्टी, स्टमक अपसेट यानी बदहज़मी, नौजिया और रैशेस वगैरह हो सकते हैं। इसके कुछ कॉन्ट्रा इंडिकेशंस हैं, यानी कि कौन कौन से पेशेंट इस सिरप को यूज़ करने से अवॉइड करें। तो प्रेगनेंसी और लैक्टेशंस के दौरान इस सिरप का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। किडनी और लिवर डिसऑर्डर के पेशेंट यानी कि जिनको गुर्दों और जिगर का मसला है वो भी इस सिरप को इस्तेमाल ना करें। या 7 ईयर से बिलो यानी कि 7 साल से जो छोटे बच्चे हैं वो भी इसका इस्तेमाल ना करें। इसका जो तरीका इस्तेमाल है वो ये है कि 7 से 15 साल के बच्चों के लिए 1 चम्मच दिन में 2 दफ़ा लिया जा सकता है और बालगों के लिए दिन में 3 टाइम इस सिरप का इस्तेमाल किया जा सकता है। इस सिरप को वैसे भी यूज़ कर सकते हैं और इसमें बराबर मिक़दार में नीम गर्म पानी डालकर भी इस्तेमाल किया जा सकता है। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी, आपके लिए इंफॉर्मेटिव रही होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लीजिए ताकि नई आने वाली वीडियो आपको मुतवातिर मिल सके। इसी के साथ ही अपना और अपने अपनों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।